कभी सोचा है एरोप्लेन्स की एल्टीट्यूड लिमिट क्यों होती है? इसके पीछे साइंस और सेफ्टी दोनों का रोल होता है। सबसे पहला रीज़न है एयर डेंसिटी। जैसे जैसे एल्टीट्यूड बढ़ता है, हवा थिन होती जाती है। एरोप्लेन्स के इंजन को ऑक्सीजन चाहिए होती है कंबशन के लिए। बहुत ज़्यादा ऊपर जाने पर इंजन्स एफिशिएंटली काम नहीं कर पाते, स्पेशली जेट इंजन्स। दूसरा रीज़न है लिफ्ट। विंग्स को लिफ्ट जनरेट करने के लिए एयर फ्लो की ज़रूरत होती है। थिन एयर में विंग्स को लिफ्ट बनाना मुश्किल हो जाता है, जिससे प्लेन स्टैल हो सकता है। और तीसरा और सबसे इम्पॉर्टेंट रीज़न है प्रेशराइजेशन। हाई एल्टीट्यूड पर ऑक्सीजन बहुत कम होती है। एयरक्राफ्ट के कैबिन को प्रेशराइज किया जाता है, लेकिन एक लिमिट के बाद स्ट्रक्चर इतना प्रेशर हैंडल नहीं कर सकता। ज़्यादा एल्टीट्यूड का मतलब होता है ज़्यादा स्ट्रेस ऑन एयरक्राफ्ट बॉडी। एक और इम्पॉर्टेंट रीज़न है टेम्परेचर। बहुत ऊपर टेम्परेचर एक्सट्रीमली लो होता है, जो एयरक्राफ्ट सिस्टम और फ्यूल पर इफेक्ट डाल सकता है। इसीलिए हर एरोप्लेन का एक सर्टिफाइड मैक्सिमम एल्टीट्यूड होता है, जहां वो सेफेस्ट और मोस्ट एफिशिएंट होता है। सिंपल वर्ड्स में, प्लेन उतना ही ऊपर जाता है जितना सेफ, एफिशिएंट और प्रैक्टिकल है। स्टे ट्यून्ड विद फेयर हॉकर फॉर मोर सच कंटेंट।